डॉक्टर जाएगा पुलिस स्टेशन में, यह चोर जाएगा हॉस्पिटल में और यह पुलिस ऑफिसर जाएगा जेल में। अरे बाबर हीरा बेटे, तुमने सबको गलत जगह भेज दिया। देखो मैं बताता हूँ। डॉक्टर जाएगा जेल में, यह चोर जाएगा पुलिस स्टेशन में और यह पुलिस ऑफिसर जाएगा हॉस्पिटल में। अरे तुम दोनों से कुछ नहीं होगा, तुम दोनों को मैं बताता हूँ। लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे सच्चे फैन हो तो आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर दो और एक रेड हार्ट भेज दो। देखो, यह डॉक्टर जाएगा हॉस्पिटल में, यह चोर जाएगा जेल में और यह पुलिस ऑफिसर जाएगा पुलिस स्टेशन।